झारखंड को 2 नई वंदे भारत की सौगात मिलने वाली है। आगामी 15 सितंबर को पीएम नरेंद्र मोदी इन्हें हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। ये ट्रेन टाटानगर से पटना और टाटानगर से ब्रह्मपुर के लिए चलेगी। टाटा से पटना की दूरी लगभग 496 किलोमीटर और टाटा से ब्रह्मपुर की दूरी लगभग 586 किलोमीटर है। सुपर फास्ट ट्रेन इस दूरी को कवर करने के लिए 11 से 13 घंटे का समय लेते हैं, लेकिन वंदे भारत 6 से 8 घंटे में इस दूरी को पूरा कर लेगा। टाटा से पटना के लिए ट्रेन का संभावित रूट पुरुलिया, आसनसोल, जसीडीह, किऊल, बख्तियार हो सकता है। वहीं टाटानगर ब्रह्मपुर के लिए ट्रेन संभवतः राजखरसावा, चाईबासा, डांगवा पोसी, बांसपानी, केंदुझरगढ़, हरिश्चंद्रपुर, सुकिंदा रोड, झकपुरा से कटक, भुवनेश्वर, खोर्धा रोड होते हुए पहुंचा सकती है। हालांकि आधिकारिक तौर पर ट्रेन की समय सारणी अभी जारी नहीं की गई है। संभावना है कि रेलवे जल्द ही इससे संबंधित सभी तरह की जानकारी उपलब्ध करवा देगा।